लेट्स लर्न हाउ टू यूज़ अ सिपहेलर। इनहेलर को सीधा पकड़ के थंब स्लॉट में थंब रख के स्लाइड करना है टिल यू हियर अ क्लिक। अब लीवर को पुश करना है नीचे टिल यू हियर अ क्लिक अगेन एंड योर इनहेलर इज नाउ प्राइम्ड। सीधा बैठ के या खड़े होके पूरा ब्रीद आउट करना है। इनहेलर को अपने लिप्स के बीच में टाइटली सील करके एक लंबी सांस अंदर लेनी है फॉर 10 सेकेंड्स होल्ड करना है और उसके बाद जेंटली वापस से ब्रीद आउट करना है। इनहेलर को बंद करने के लिए फिर से कैप को पूरा ऑपोजिट डायरेक्शन में स्लाइड करना है। सेकेंड डोज लेने के लिए वापस से सेम स्टेप्स रिपीट करने हैं एंड डोंट फॉरगेट टू गागल।